एक घने जंगल में एक चिड़िया और एक हाथी रहते थे। दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। हर सुबह चिड़िया गाना गाती और हाथी तालाब में नहाता। फिर दोनों साथ खेलते और बातें करते। एक दिन जंगल में तेज आंधी आई। चिड़िया का घोंसला टूट गया और उसके अंडे नीचे गिर गए। चिड़िया बहुत रोने लगी। हाथी ने यह देखा तो तुरंत अपनी बड़ी सूंड से अंडों को उठाकर सुरक्षित जगह रख दिया। कुछ दिनों बाद अंडों से छोटे छोटे बच्चे निकले। चिड़िया बहुत खुश हुई और बोली, धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्त, तुमने मेरी जान बचाई। हाथी मुस्कुराया और बोला, दोस्ती में धन्यवाद नहीं कहते, बस साथ निभाते हैं। उस दिन के बाद दोनों और भी अच्छे दोस्त बन गए। सीख, सच्चा दोस्त वही होता है जो मुसीबत में साथ दे,